अगर आपको मैं आयुर्वेदिक पर्सपेक्टिव से समझा दूं तब आपको दोनों ही एक ही चीज है। इट इज कफवात। आयुर्वेद में क्या कहते हैं? थायराइड क्या है? कफवात। अस्थमा क्या है? कफवात। कईयों में कफवात है, कईयों में पित्तवात भी हो सकता है, बट वेरी लेस पीपल। तो आपके लिए ये दोनों ही कफवात। नाउ व्हाट इज हैपनिंग इन यू? व्हाट इज हैपनिंग इन यू? यू आर नॉट एबल टू मेक प्रॉपर मेटाबोलाइट्स। आपके शरीर में मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं हो रहा। और क्या ठीक नहीं हो रहा? मेटाबॉलिज्म में दो चीज बनती है। आपका शरीर ना मेटाबॉलिज्म 6 लेवल पे मेटाबॉलिज्म होता है। यही मेटाबॉलिज्म के स्ट्रेंथ हैं जो हम बता रहे हैं। देह बल, धातु बल, दोष बल, अग्नि बल, मनोबल, ओजस बल, ये 6 लेवल पे मेटाबॉलिज्म करवाते हैं। तो आपके मेटाबॉलिज्म नहीं हो पा रहा ठीक से क्योंकि ये बल कमजोर है। दूसरी बात ये कि मेटाबॉलिज्म से दो चीजें बनती है, एनर्जी एंड स्ट्रक्चरल प्रोटीन। एनर्जी, प्रोटीन, ऐसा समझो। ग्लूकोज बनता है, प्रोटीन बनता है। तो आप प्रोटीन नहीं बना पा रहे ठीक से अपने शरीर में, या प्रोटीन एलर्जी है आपको, तो प्रोटीन बन नहीं रहे ठीक से। ये थायराइड इशू, ठीक है। इसमें जैसे मैंने बताया, अन्नवाह स्रोत, उदकवाह स्रोत का ब्लॉकेजेस है या उसमें ठीक से फ्लो नहीं हो पा रहा। यही रीजन है। सॉल्यूशन क्या है? वापस से आ जाइए, ये 6 बलों को इंक्रीज करना, कुंभक करना, जिससे आपको ये दोनों ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए।